नमस्कार दोस्तों, YouTube के पोल्ट्री इंडिया टीवी चैनल में आपका रोज की तरह स्वागत है। मैं हूं अमित नागपाल। हम आपको डेली देते रहते हैं ब्रॉयलर और अंडे के थोक भाव और पोल्ट्री से जुड़ी हुई तमाम जानकारियां फ्री में। शुरू करते हैं अंडे के रेट से। और पहले मेरा निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपने नहीं किया है, और ये बेल बजा देंगे सब्सक्राइब बटन दबाने के बाद, तो डेली आपके मोबाइल पर ही नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। और अंडे के रेट से शुरू करते हैं, फिर हम आपको ब्रॉयलर के रेट बताएंगे पूरे हिंदुस्तान के। 100 अंडे के रेट की बात करते हैं हम, और शुरू करते हैं दिल्ली 385 रुपये का रेट खुला है 100 अंडों का। हैदराबाद 368 का, नमक्कल 393 अंडा ऊंचा जाता हुआ, बरवाला 360, मुंबई 410 ऊंचा जाता हुआ। राजस्थान की बात करें 350 पर 100 एग। पंजाब 390, विजयवाड़ा 374 का रेट खुला है। जबलपुर 386 रुपये का रेट खुला है। और अब करते हैं ब्रॉयलर चिकन पूरे हिंदुस्तान के भाव। बिलासपुर का जो रेट खुला है वो 88 रुपीज़ 88। कोलकाता नीचे आता हुआ 64 रुपये 64। आपके आसपास के जो इलाके हैं, ये जो मैं नाम बता रहा हूँ, इनसे ही आप अपने रेट का जो है अपने एरिया के रेट का अंदाज़ा लगा लीजिए। गुजरात 78 78, भोपाल 72 72, जबलपुर 76 76, इंदौर 68 68। उत्तर प्रदेश चलते हैं, कानपुर 64 का रेट खुला है। लखनऊ 63 रुपये 63, अलीगढ़ 66 66 रुपये का रेट खुला है। बनारस 66, गोरखपुर 67, बहराइच, अमेठी और इलाहाबाद, इनके रेट हम नहीं बताए आपको, लेकिन आपके जो आसपास के एरिया जो पड़ते हैं आप उससे अंदाज़ा आप लगा लें। लखनऊ और बनारस से मिलते जुलते ही रेट आपको मिल जाएंगे। साउथ की मार्केट हल्की सी संभली हुई है। हैदराबाद 83 83, नासिक 72। आसपास के राज्यों के रेट इस मार्केट से डिसाइड होने शुरू हो जाते हैं। 72, रायपुर 77, बिहार, झारखंड, उड़ीसा के रेट पटना की मार्केट से डिसाइड होने शुरू हो जाते हैं। 68 68, गुवाहाटी 74। दिल्ली बहुत महत्वपूर्ण मार्केट, नॉर्थ इंडिया के रेट इस पर ही लगभग डिपेंड होते हैं। 58 60 रुपये के करीब बिकता हुआ। तंदूरी हल्का संभलता हुआ 67 to 69 70 भी कुछ बिका है। गाड़ियाँ 125 125 के लगभग पहुंच गई हैं। हरियाणा, राजस्थान और पंजाब के रेट दिल्ली की मार्केट से आप 2-4 रुपये कम का अंदाजा लगा लें तो वही रेट होते हैं। दोस्तों, वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।